કોમી એકતા માટે આલમ દરગાહના મહેદી રોશન ખાતે એકસો એક દીપ પ્રગટાવી દુઆ કરાઈ અર્ધ રામ મંદિરની બાવીસમી પ્રાણ પ્રતિષ્ઠા મહોત્સવ નિમિત્તે અમદાવાદમાં હઝરત શાહે આલમદરગા મહેદી રોશન ખાતે એકસો એક દીપ પ્રકરાવનો કાર્યક્રમ શાહ આલમદરગાના ખિદમતગાર મિયા ચિષ્તીના નેતૃત્વ હેઠળ સર્વ ધર્મ આગેવાનોની ઉપસ્થિતિમાં રવિવારે સાંજે સા સાડા પાંચ કલાકે યોજવામાં આવ્યો હતો આ કાર્યક્રમ બાદ કોમી એકતા અને ભાઈચારાઓ અમદાવાદ સહિત સમગ્ર દેશભરમાં જળવાઈ રહે તે માટે દુઆ પણ કરવામાં આવી હતી દરમિયાન વડોદરા દુર્ઘટનાના મૃત્યુ મૃતકોને બે મિનિટનું મૌન પાડી તેમને પણ શ્રદ્ધાંજલિ આપવામાં આવી હતી આ પ્રસંગે ગુજરાત રાજ્ય હજ સમિતિના અધ્યક્ષ ઇકબાલ સૈયદ જમાલપુરના ભરતદાસ બાપુ મહારાજ સુફી સૈયદ યાસીન મિયા બાપુ સુફી સૈયદ સફી બાપુ મદારી બુખારી બીપુન બાપુ किप सिंह खालसा खालसाज मानवदास साहेब पी एन दास बापू हजरत सफीदास बापू भोपा बापू दास जी खास उपस्थित था हमने यहाँ पर एक सौ एक दिए जला के जिसको अखंड जोत कहा जाता है और मौला पंजेतन पात के सिक्के में मौला हुसैन के सिक्के में इमाम अली मकान मौला अली मुस्किन दुषा के सद्के में हमने यहाँ दुआएं मांगी चौखट पर आलम सरकार की कि जल कल का जो प्रोग्राम है महाआरती का प्रोग्राम बड़ा अच्छा जाए और हमारे स्वामी एकता के प्रति भरतदास बापू सभी बापू हमारे हज कमेटी के सदर हमारे इसनपुर पुलिस स्टेशन के इंचार्ज और मुबीन भाई यहाँ के दरगाह के सब लोग यहाँ और लाखों की तादाद माँ यहाँ पर ये दिए हमने रोशन किए और दुआएं इसकी मांगी गई कि अल्लाह ताला ये जो एक ऐतिहासिक दिन है और इसके लिए मेरे को बड़ी खुशी है कि सालम सरकार में मैं नहीं जा सका और सालम सरकार के दरबार में एक सौ एक चिराग जला के मेरे भी जितने कौमी एकता के भाई और शाह आलम सरकार में जो मैंने कौमी एकता का संदेश दिया है जितने भी मेरे मुसलमान हिंदू भाई बहन संतानी पुलिस हर हर तरह के लोग यहाँ पर आए आज एक आए एक बड़ी खुशी का माहौल है और ये माहौल में मैं बहुत दुआएं कर रहा हूँ कि कल का ऐतिहासिक दिन बहुत अच्छा जाए शांति संपूर्ण से जाए यहाँ बरसों से भाईचारा की जो मित्र है दश्य यहाँ पर बरसों से यहाँ से भाईचारा होता है प्राण प्रतिष्ठा होने जा रही है अयोध्या में तो ऐसा नहीं लगता कि हम अयोध्या में नहीं है हमें ऐसा नहीं लगता कि हम अयोध्या में नहीं है लेकिन वहाँ जा नहीं सकते लेकिन ये महोत्सव जो यहाँ पर बना रहा है ये का प्रतीक यहाँ पर दिखाई दे रहा है आप लोग देख रहे हो और शोभा तो ने जो बोला कोई अफवाह जहाँ से फैलती है तो वहाँ से एक सौ नंबर पर फ़ोन कर दीजिए क्योंकि एक ऐतिहासिक कल एक ऐतिहासिक प्रोग्राम अपने हिंदुस्तान की सरजमीन जो भारत देश की धरती पर ये प्रोग्राम हो रहा है कई बरसों से एक ऐसा जटिल प्रश्न था तो इसका निकाल सरकार तो लाई साथ में लेकिन कभी एकता का प्रतीक भी दिखाई दिया है अभी देखिए भारत देश में सभी मुसलमान इसमें कितने जुड़े हैं तो ऐसा नहीं दिख रहा है कि कोई अलग मजहब है और मैं कई वर्षों से यहाँ आता हूँ और मैं कहता हूँ कि चलो आओ कोई ऐसा समाज बनाया जाए जिसमें नफरत नहीं प्यार सिखाया जाए चलो आओ कोई ऐसा समाज बनाया जाए जिसमें नफरत नहीं प्यार सिखाए हिंदू मुस्लिम के दीवार गिरा कर पहले इंसान को इंसान बनाया जाए तो यहाँ इंसानियत देखने को मिलती है इसे પ્રાણપ્રતિજાઈ રહી છે તેમાં કોમી એકતાના અનોખું સ્વરૂપ અમદાવાદમાં જોવા મળ્યું હતું દર્શક મિત્રો આ હતા અત્યાર સુધીના સમાચાર સમાચારની ખાસ ગતિવિધિ માટે આપની હારતા રહો વેસ્ટ લાઈવ ન્યૂઝ બુલેટિન નમસ્કાર